चलिए आज देखते हैं टॉप 5 वुड स्टाइल यूजर इन नारुतो। नंबर 5 पे ओबिटो उचिया। इसके बाद हाशिरामा सेल्स तो ये वुड स्टाइल यूज कर सकता था बट इसने सीरीज के अंदर कुछ करा नहीं। नंबर 4 पे यामाटो, ये मेरे हिसाब से अच्छा खासा वुड स्टाइल यूज कर सकता था। नंबर 3 पे ओरोचिमारू। इसके पास भी हाशिरामा सेल्स तो ये भी वुड रिलीज यूज कर सकता था और इसने हीरोज इनके सामने अच्छा खासा वुड रिलीज यूज करा था। नंबर 2 पे घोस्ट डोडो उचिया, मादर उचिया। इसने वर्ल्ड वॉर के टाइम पर अच्छा खासा वुड रिलीज यूज करा था। नंबर 1 पे हाशिरामा सेंजू। नो डाउट ये नंबर फर्स्ट पर रहने का था बिकॉज इसने अपने वुड रिलीज के साथ कुरामा और मादारो को एक साथ टक्कर दी थी।